Good morning students, I am Ashutosh and you are welcome to my YouTube channel Innovative Ashutosh. Students, वर्ड फैमिली के पार्ट 41 में आपका स्वागत है। 40 पार्ट्स हमने कंप्लीट किए थे। आज जानेंगे हम लोग साउंड ऑफ UMP, साउंड ऑफ UNK, साउंड ऑफ USK, साउंड ऑफ IGST। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसको पढ़ने की और देखते हैं कि कैसा साउंड इसमें आता है। LUMP लंप, JUMP जंप, SUMP संप एंड DUMP डंप। सभी में कौन सी आवाज आ रही थी, कौन सा साउंड आ रहा था? वो आ रहा था अंप। ठीक है, आगे देखते हैं साउंड ऑफ UNK, BUNK बंक, TRUNK ट्रंक, DUNK डंक, HUNK हंक। तो ये सभी में आवाज जो है वो आ रही थी अंक के, मतलब UMP होता है अंप और UNK होता है अंक। आगे देखें साउंड ऑफ USK, BUSK बस्क, RUSK रस्क, TUSK टस्क। इसका मतलब USK का जो है वो साउंड है अस्क, है ना। आगे देखें साउंड ऑफ IGST, कैसे पढ़ेंगे? LIGST लाइट, SIGST साइट, MIGST माइट, RIGST राइट, BRIGST ब्राइट, FLIGST फ्लाइट। इसका मतलब IGST से जो साउंड आ रहे थे वो है आ इट, आइट की साउंड आ रही है। ठीक है, तो उम्मीद है बच्चों आपने साउंड को समझा होगा। साउंड ऑफ UMP that is ump, sound of UNK that is unk, sound of USK that is usk and sound of IGST height। चलिए एक बार और रिवीजन करते हैं। लंप जंप संप डंप, बंक ट्रंक डंक हंक, बस्क रस्क टस्क, लाइट साइट माइट राइट ब्राइट फ्लाइट। ओके, ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।